بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اصدق الله العظيم میرے محترم اساتذہ کرام, کیونکہ میں بھی ایک طالب علم ہوں, حضرت مولانا شفیع صاحب کا حکم ہوا اس لیے بیٹھ گیا, ورنہ میں آپ حضرات کی طرح ایک طالب علم ہوں. مذاکرہ کے طور پر انشاءاللہ کچھ باتیں کہی جائے گی جو دراصل میری باتیں نہیں ہیں بلکہ ہمارے اکابرین ہمارے اطلاف کی باتیں. ایک مرتبہ ہمارے شیخ اول حضرت مولانا مسیح اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے متبصرین سے پوچھا, دریافت کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کون سا فعل محبوب ہے, کون سا فعل ایسا ہے جس پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا ولی. آج اگر ہم کسی سے پوچھ لیں ہم یہ کہیں گے کہ یہ لڑکا اللہ کا ولی ہے, پیارا ہے, کیونکہ وہ تہجد کا گزار ہے, یا تو اشراق کے پڑھنے والے ہیں, اوابین کے ادا کرنے والے ہیں. اس پر ہم یہ کہیں گے کہ یہ لڑکا اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کر چکا ہے. ہمارے حضرت مولانا مسیح اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, سب سے پیارا عمل اللہ کے نزدیک معاصی سے دور ہو جاتا, معاصی سے دور ہو جاتا. اگر کسی نے تہجد نہیں پڑھی اللہ تعالیٰ کے یہاں پوچھ نہیں ہوئی, اشراق نہیں پڑھی پوچھ نہیں ہوئی, اوابین نہیں پڑھی پوچھ نہیں ہوئی. اس کا یہ مطلب نہیں, کل آپ لوگ یہ کہیں گے مولانا آئے تھے ہم کو کہا کہ تہجد بالکل نہ پڑھو, یہ نہیں منشا یہ نہیں ہے میرا. اگر اللہ کی طرف سے توفیق ہو جائے تو اچھی بات ہے, لیکن اصل عمل اللہ تعالیٰ کے یہاں جو محبوب ہے جس کے ذریعے ہم یہ کہہ سکتے ہیں اس شخص نے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کیا, معاصی سے دور رہنا, معافی سے دور رہنا. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عجیب بات فرمائی, فرمایا کہ انسان جو کچھ کھاتا ہے زمین سے نکل کر پھر ہم اس کو کھاتے ہیں, سبزی ہو, فروٹ ہو, گوشت ہو, دودھ ہو, جو بھی انسان کھاتا ہے زمین سے نکل کر پھر ہمارے مقدر میں آ جاتے ہیں, کہ نہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کی پیدائش زمین سے ہوئی ہے, تو اس جسم کو خوراک کی ضرورت, تو پیدائش چونکہ ہوئی ہے زمین سے غذا بھی آئے گی زمین. جسم کے غذا کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکمل طور پر اس کا انتظام کر دیا ہے زمین کو بچھا کر, لیکن جسم سے اوپر ایک اور چیز ہے جس کو ہم کہتے ہیں روح, روح کی ایک غذا بھی ہوتی ہے, روح کی ایک غذا بھی ہوتی ہے, وہ غذا آتی ہے اوپر, نماز اوپر سے آتی ہے, زکات اوپر سے آتے ہیں, حج اوپر سے آتے ہیں, تلاوت اوپر سے آتے ہیں. معلوم ہوا کہ جس کی غذا کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود زمین کے اندر زمین کو بچا بچا کر حضرت انسان کے جسم کے غذا کے لیے اللہ تعالیٰ نے فکر کر لی, اس
इसीलिए कहा गया वमा मिन दाबतिन फिल अर्द इल्ला अला अल्लाह रिज़्क़ुहा, वमा मिन दाबतिन फिल अर्द इल्ला अला अल्लाह रिज़्क़ुहा। अल्लाह ताला ने उसका इंतजाम कर दिया। ये कहकर अल्लाह ताला ने हमको ये बताया अब तुम्हारे पास जो रूह है उसके लिए भी एक गिज़ा है, वो गिज़ा जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के पास से लेकर हमको पहुंचा दिया है। और ये कब आएगा? जब इंसान के इल्म के साथ साथ रूहानियत पर उसने कोशिश की, जाफिशानी की, तब ये रूह सही माने में गिज़ा उस गिज़ा से मुल्हक हो जाएगा जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने हमको दिया। ये आजकल अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अकाबरीन जो आते हैं, ये क्यों आते हैं? ये इसलिए आते हैं कि जो कुछ हमने अपने असातिज़ा के सामने ज़ारुए अतरम्मुल इख्तियार करके जो कुछ हमने पढ़ा, सिर्फ इस इल्म को लेना काफी नहीं है बल्कि उस इल्म के ऊपर उसको आराधना करना है। किससे आराधना करना है? उन अहकाम से जो अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद अरबी के जरिए हमको बताया। देखिए हम ये देख रहे हैं, हमें ये मालूम है एक दो दिन से कि हमारे हजरत तशरीफ लाने वाले हैं। दो दिन से हमें ये एहसास हो रहा है कि गोया के हजरत यहां ही है, हालांकि यहां नहीं था, किसी और जगह पर थे लेकिन ऐसा लग रहा था। और एक दो दिन के बाद जब जाएंगे हजरत हैं, जब जाएंगे कल, और इस वक्त यहां है, लेकिन अभी से ऐसा एहसास हो रहा है कि हजरत नहीं है। ये क्यों? इस मिसाल से आप लोगों को ये बतलाना है कि अतसव्वुफ किसे कहते हैं और रूह को अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम से आराबता करने से फायदा क्या होता है। मैंने एक मरतबा हमारे हजरत मौलाना अबरार साहब रहमतुल्लाह अलैह से दरियाफ्त किया। मैंने कहा हजरत असर की नमाज के बाद अब तोलबा एक भी नहीं है मदरसा में, लेकिन ऐसा लग रहा है कि मदरसा फूल बड़ा हुआ, हालांकि एक भी तालिबे नहीं, अकेले चले गए। और छुट्टी से पहले पहले तमाम तोलबा मौजूद है लेकिन ऐसा लग रहा है कि खाली है मदरसा। होता है कि नहीं भाई? रमजान से पहले लगता है कि रमजान आ चुका है, ईद से पहले लगता है कि रमजान खत्म हो चुका है। हमारे हजरत मौलाना अबरार साहब ने जो जवाब इनायत फरमाया, फरमाया कि असल बात यह है कि असर की नमाज के बाद तलबा के अजसाम मैदान पर है लेकिन उन लोगों की अरवाह यहीं पर है, और ईद और छुट्टी से पहले पहले अजसाम मदरसा में है लेकिन अरवाह मुंतकिल हो गए अपने मकान पर। मालूम हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला के यहां असल चीज क्या है? रूह। असल चीज क्या है? रूह। और इस रूह को बनाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया अलैहिस्सलाम को बहुत फरमाया और उन लोगों का काम तालीम ताल्लुक और तज़किया नफ़्स जो आज के जमाने में मकबूल हो चुका है। सही माने में इल्म के साथ साथ अमल बहुत जरूरी है, इल्म के साथ साथ अमल बहुत ही जरूरी है। अमल होगा तो इल्म में अत्तकवीयत होगी। इस इल्म के
हुसूल के साथ साथ अगर हम चाहते हैं ये रूहानियत पैदा हो जाए, जैसे कि कल हमारे रफीक मौलाना इकबाल साहब ने बहुत ही जामियत के साथ उसको पेश किया, सबसे पहली चीज अदब एहतराम, अदब एहतराम, असातिज़ा का एहतराम, दरसगाह का एहतराम। हमारे रईस हजरत मौलाना अब्दुल्ला साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह तबारक व तआला उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। आज मैं सोच रहा था, मैंने मौलाना से जिक्र किया, मौलाना हनीफ साहब से, जो कुछ अभी हो रहा है, जो कुछ हो रहा है, तमाम के तमाम जो है हमारे हजरत मौलाना अब्दुल्ला साहब के हिस्से में, क्योंकि सबसे पहले हजरत मौलाना कबूल जमा साहब को गुजरात में लाने वाली हुई है। इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह दौरा पत्र जो कुछ हो रहा है उनके हिस्से में आ रहा है। तो आप फरमाते थे असातिज़ा का एहतराम, असातिज़ा का एहतराम, किताबों का एहतराम, जगह का एहतराम, ये जरूरी। हजरत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लोग ये कहते हैं कि शाह साहब के पास इतने उलूम है, उलूम इसलिए है कि अनवर शाह बहुत ही जहीर है। फरमाते थे मेरी अजहानत की वजह से अल्लाह ताला ने मुझे इल्म नहीं दिया, बल्कि इन किताबों के अदब एहतराम की वजह से अल्लाह ताला ने मुझे इल्म दिया। फरमाया कि कभी भी मैंने कुरान शरीफ के ऊपर कोई किताब नहीं रखी, ऊपर कुरान, उसके बाद हदीस, उसके बाद फिकह, उसके बाद जो जो किताब। मालूम हुआ अदब और एहतराम बहुत ही जरूरी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब तशरीफ ले गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया, अदब सबसे पहले, वखलअना अलैक इन्नका बिलवादिल मुकद्दस। वहां पर भी अल्लाह तआला ने हमको ये बताया अदब एहतराम हो, अपने असातिज़ा का एहतराम, किताबों का एहतराम। आजकल हम ये देखते हैं तुलबा अज़ीज़ जहां पर भी हो किताबें आप पकड़ते हैं या कापियां आप पकड़ते हैं बाएं हाथ मुनासिब नहीं। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने जहां इल्म को मक्सम अलैहि बनाया है वहां आलात इल्म को भी अल्लाह तबारक व तआला ने मक्सम अलैहि बनाया, नून वल कलम व मा यकतूब। मालूम हुआ जहां इल्म की फजीलत है वहां आलात इल्म भी उसका एहतराम अल्लाह तबारक व तआला ने हमको इस आयत से बताया। तो इस इल्म के हुसूल के लिए सबसे अहम चीज है अपने असातिज़ा का एहतराम, दरसगाह का एहतराम, किताबों का एहतराम। ये एहतराम अगर होगा तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस इल्म के साथ साथ जो उसकी रूहानियत है वो भी इंशाअल्लाह। एक मरतबा हज़रत शेख यूनुस रहमतुल्लाह अलैह ने तज़किरा किया ये वाक़िया, फरमाया कि एक मरतबा मैं दिल्ली जा रहा था, मेरे साथ एक उस्ताद थे बज़ाहिर, तो उन्होंने दूर से एक तालिब इल्म को देखा। वो तालिब इल्म दिल्ली में हर मकान में जा जाकर सफाई कर रहे थे, तिजाखाना वगैरह। तो उस उस्ताद ने मुझे कहा, ए यूनुस तुम जानते हो कि ये कौन है? फरमाया नहीं। फरमाया ये वो तालिब इल्म है जो मज़ाहिर उलूम से अफारिग हुए हैं, इतना ज़हीन तालिब इल्म कि उन्होंने काफ़ी अहादीस को अजबर किया लेकिन दरसगाह में अपने असातिज़ा और किताबों के एहतराम न करने की वजह से अल्लाह ताला से ये काम। और बाद ऐसे तुलबा हमने देखा है एहतराम अदब की वजह से अल्लाह ताला ने उसको अच्छा बताया, सबसे अहम चीज। दूसरी चीज इन उलूम के हुसूल के लिए अब्दियत, अपने आप को मिटा देना। मुफस्सिरीन तहरीर फरमाते हैं कुरान करीम में है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिही अल उलमा। फरमाया अगर अल्लाह ताला चाहते
انما يخشى الله العلماء پر اکتفا کر سکتے تھے من عباده لانے کی کیا ضرورت ہے فرمایا کہ جب تک عبدیت نہ ہو وہاں تک عالم کہلانے کے لائق ہے ہی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے دو موقع پر ایسا لفظ استعمال فرمایا بتلانے کے لیے کہ عبدیت اللہ تبارک و تعالی کی ہم کتنی اہم اور اس کی اہمیت کتنی فرمایا کہ جہاں اللہ تبارک و تعالی نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت معجزہ سے نوازا گیا دو معجزات بہت ہی اہم ہے نزول قرآن اور معراج ان دونوں واقعات میں اللہ تبارک و تعالی نے جو لفظ استعمال فرمایا سبحان الذي اسرى بعبده یعنی اللہ تبارک و تعالی نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو وقالت کی فرمایا عروج کا نبوت کی وجہ سے نہیں ان کی عبادتوں کی وجہ سے نہیں بلکہ نبی ہونے کے باوجود بھی اتنی عبدیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود تھی اس عبدیت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اوپر بلایا نزول قرآن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ وہاں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ عبدیت استعمال فرمایا اشارہ ہے اس بات کی طرف اگر ہم میں ادب ہوگا احترام ہوگا عاجزی عبدیت تو انشاءاللہ یہ علوم جو ہے ہمارے قلوب کے گہرائی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اسی لیے اور جیسے کہ ہمارے استاد حضرت مولانا عبداللہ صاحب فرماتے تھے کیونکہ ہم میرے سامنے سب یہ طلباء عزیز ہے فرمایا کہ اصل چیز جو ہے ہمارے پاس یہ قرآن کریم ہے لیکن قرآن اس انداز سے اپن لو کہ ہر لفظ کی تحقیق ہمارے سامنے آ جائے اسی لیے بارہا ہم کو فرمایا مفردات القرآن ہر ایک طالب علم کے پاس رکھا امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب مفردات ہر ایک کے پاس ہونی چاہیے تاکہ ہر لفظ کی تحقیق ہو جائے ہر لفظ کی تحقیق ہوگی آج کل کے جو سوالات ہو رہے ہیں سب کے سب قرآن کریم میں اس کا جواب موجود ہے جیسے کہ فرمایا قرآن کریم میں تین لفظ ہے فلاح نجاح اور کیا ہے فلاح نجاح اور کیا فوز تو امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فوز اس کامیابی کو کہی جاتی ہے جو دنیاوی امور پر منحصر ہے ایک آدمی جو ہے امتحان میں کامیاب ہوا ہم کیا کہیں گے فاز فی امتحان کیونکہ امتحان کا تعلق دنیاوی امور کے ساتھ اور اگر کسی انسان کو کامیابی حاصل ہو رہی ہے صرف آخرت کے لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نفس نجات جواب اور فلاح اس کو کہی جاتی ہیں جو دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابیوں پر مشتمل ہے اس کو کہتے ہیں فلاح اسی لیے اذان میں ہم کیا کہیں گے حیا للفلاح کیونکہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جو دنیا کی آخرت بھی اور آخرت کے لیے بھی نجات دینے والی تو ہر طالب علم کے لیے یہ ضروری ہے کہ یہ کتاب اپنے پاس یہ کتاب آپ کے پاس رکھیں تاکہ ہر لفظ کی تحقیق ہو جائے ہر لفظ کی تحقیق ہو جائے قرآن کریم میں لکھا ہوا ہے شاہ عبد الرحیم یا عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ مجھے ٹھیک یاد نہیں ہے ایک بہت بڑے بزرگ ان کے پاس تشریف لے گئے فرمایا حضرت میں قرآن کریم کی تلاوت کر رہا تھا دو آیتوں کے درمیان میں چونکہ قرآن کریم جو ہے ہر آیات کے بابے ایک ربط ہوتا ہے مربوط
बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि इन दोनों आयतों में कोई रब नहीं। हज़रत ने फरमाया कि इस वक्त आने की क्या जरूरत पेश आई, तहज्जुद के वक्त आप अकल आ जाते। उन अकाबिरीन का जो सोच, उनके जो ख्याला, और हर वक्त अल्लाह तबारक व ताला को हाजिर नाजिर अब समझना। हज़रत ने फरमाया मैं इसलिए इस वक्त आया कि खुदा न खास्ता रात के वक्त मेरी मौत आ जाए, अल्लाह ताला मुझे पूछेंगे तुम कुरान पढ़ रहे थे दोनों आयतों के दरमियान में, रब आप नहीं समझे तो क्यों पूछने के लिए। अगर हम होते हम क्या कहते, अकल जाएंगे। तो फिर अब पूछा कौन सी आयत, फरमाया कुरान करीम में है वला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, और उसके बाद यसअलूनक अनिल अहिल्ला। तो फरमाया बज़ाहिर इन दोनों आयतों में कोई रब नहीं। हज़रत ने फरमाया कि आपने उसका जवाब दे ही दिया, क्योंकि आपने कहा कि बज़ाहिर नहीं है, उसका मतलब यह है कि दर हकीकत है। लेकिन उस हकीकत को समझने के लिए उन आंखों पर इक्तिफा नहीं कर सकते, बल्कि कल्ब के अंदर जो अनवारा, कल्ब के अंदर जो आंख है, उन आंखों के जरिए से मालूम होगा इन आंखों से। तो फरमाया इन दोनों आयतों में एक अजीब रब्त है। फरमाया कि चांद जो होता है, चांद इब्तिदा में अतलू होता है, हम देखते हैं तारीख, फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ जाता है, बढ़ जाता है, खुशनुमा मालूम होता है, लोग उसे देखते ही रहते हैं, और उसके जरिए से रोशनी भी आती है, हैं? फिर आहिस्ता आहिस्ता वो चांद खत्म होते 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 मालूम होता है। फरमाया जिसने तिजारत में या किसी काम में माले बातिल को शामिल किया, इब्तिदा में एक दुकान, दो दुकान, तीन दुकान, चार दुकान, पांच दुकान, फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे वो चांद खत्म होते होते मालूम हो जाता है, इसी अंदाज से आपके तिजारत में खत्म मालूम हुआ क्या। कुरान करीम के हर आयत में एक रब होता है। अगर इस अंदाज से हम इस कुरान करीम को अब पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो इल्म हम सीख रहे वो सिर्फ जुबान पर बाकी नहीं रही, बल्कि हमारे दिल के अंदर पेवत। हज़रत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फरमाया सही इल्म वो है, सही इल्म वो है कि जब हमने एक चीज अपने असातिज़ा के पास सीख ली, जब तक वो इल्म हमारी जिंदगी में न हो वहां तक हम बेताब रहते हैं, ये चीज क्यों हमारी जिंदगी में, उसको कहते हैं इल्म। सही है, सही। आजकल लोगों का ये अंदेशा है अगर हम अपने बच्चों को आलिम बनाएंगे तो उसकी तनख्वाह क्या होगी, क्या होगी, क्या होगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको एक दुआ की तलकीन फरमाई, उसमें उसका जवाब आ गया। फरमाया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया, उसके बाद क्या है, इल्मे नाफे होगा तो रिज़्क़े वासे आ ही जाएगा, कोई फिक्र की बात नहीं। शर्त यह है कि जो इल्म हम हासिल कर रहे हैं वो इल्म इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया, इल्मे नाफे होगा। इल्मे नाफिया किसे कहते हैं, जो इल्म हम सीख रहे हैं वही इल्म हम आपकी जिंदगी में है। तो इस नियत से इंशाअल्लाह अगर हम पढ़ेंगे तो आजकल के जो सवाल हो रहे हैं सब के जवाब कुरान करीम में। कुरान करीम में एक लफ्ज है वअला कुल्लि दाबिरी यातीन मिन कुल्लि फज्जिन अमीर। लफ्ज दाबिर जो है उन लोगों ने यह तर्जुमा किया ऊँट या जो जो ये सवारी जिस पर लोग जाते थे हज के लिए ऊँट। तो अहले लुगत ने ये लिखा है दामिर उस सवारी को कही जाती है जिसका आगे का हिस्सा तंग है, पीछे का हिस्सा तंग है और बीच का हिस्सा वसीह है। तो आज भी जिस सवारी से लोग जा रहे हज के लिए उस सवारी को देखो, आगे तम, पीछे तम और बीच में गुस्सा रखने वाले। तो हर लफ्ज़ जो अल्लाह तबारक व तआला ने
कुरान करीम में रखा है उसकी एक छूत हो। तो इन चीज़ों को हमारे दिल में लाने के लिए वही रूहानियत जिसको हम तसव्वुफ कहते हैं उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हजरत तशरीफ ला चुके हैं। अल्लाह तबारक व तआला उनके उनकी उम्र में खूब बरकत नसीब फरमाएं। अल्लाह तबारक व तआला उनको आफियत के साथ रखें और जो कही हुई बातें हैं अल्लाह तबारक व तआला हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाएं। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم. ألا إن لله في الأرض أواني
بين القلوب. وأحب الأغاني أشهرها وأسلمها وأرسلها سنة الله وسرق في المتعشى बहुत मशहूर हदीस है दुनिया की वसूल कुमत पेश करता हूँ. बहुत मशहूर हदीस है तरक प्रति तुम शायद तुम्हें दो चीज़ों में सुबह के जा रहा हूँ किताब किताब वसूल करती इसकी बहुत मामूली है माता जिस चीज़ को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं तो दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ मालूम हुआ कि उसी ने तुम्हारे लिए पला है उसी ने आप लिए उसी के पेशे रखने में तुमको आपके मिलने की कितनों से हिफाजत होगी मगर उस पर इख्तियार करेंगे अगर इन दोनों को मजबूती से पकड़ोगे तो हलाक नहीं होगा परेशान नहीं होगी. अगर इन दो चीज़ों को पकड़ोगे मजबूती से तो परेशान नहीं मानूंगा. मेरे दोस्तों ये करामत तकली इलाज है. अब हम आप न समझें दूसरी बात है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नुस्खा दे दिया है ये क़यामत तक के लिए नुस्खा है कि सहाबा के लिए नहीं था. मुझे अभी एक वाक़ याद आएगा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक बुढ़िया को किसी चीज़ पर डांट दिया था तो वहाँ मिट्टी का ड्यूटी किया था ये हज़रत से सुनता था मैं कई बार डांट दिया नहीं बुढ़िया खामोश हो गई उसने बता दिया उमर कहने लगी जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला का इंतकाल हो गया कि एक साल में कहा भैया से कि हजरत उमर का तो इंतकाल हो गया अब जो चाहो करो ये कहा उस जमाने में अब जो चाहो करो हजरत उमर तो आए नहीं अब कौन डांटेगा तुमको. कहा हजरत उमर ने अपने लिए नहीं डांटा था खुदा के लिए डांटा था. हजरत उमर रहें या न रहें वो अमल वाजिबुल अमल है वाजिबुल इत्तेबा है दोस्तों. क़यामत तक के लिए हमारा दीन है हमको इस पर ईमान होना चाहिए सिर्फ दिल से ईमान होना चाहिए ईमान में कुव्वत आनी चाहिए. फरमाया है बुजुर्गों ने बिल्कुल में क़यामत की बात जो सबसे पहली चीज़ आएगी वो जो फिर यकीन होगा पूर्व क़यामत जो फिर यकीन गौर करने की कितना हमारे अंदर यकीन है आखिरत का. हदीस तो यह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारे कदम जगह से हट नहीं सकते जब तक तुम अपनी जवानी का जवाब न दे दो अपने माल का न दे दो अपने इल्म का न दे दो है ये सारी चीज़ें हैं. ये मेरे दोस्तों एक क़यामत तक के लिए है मगर क़यामत के बाद तक के लिए जब आदमी पेश नज़र रखेगा इसको तो इंशाअल्लाह अल्लाह की तरफ से मदद भी आएगी अल्लाह की तरफ से उसकी नुसरत भी होगी. अरे हमने असली चीज़ को छोड़ दिया तो जो भी हो जाए वो कमी है बस अल्लाह ताला से दुआ भी करना चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको उन तालीमात नबविया पर अमल करने की तौफीक दे इसके सामने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के हमने बयान किया है. फरमाते हैं ए मलूक इताअतिल्लाह फरमाते हैं ए मलूक इताअतिल्लाह
فاتقوا معاصي الله وامروا اولادكم بامتثال الاوامر واجتناب النواهي ذلك وقات لهم ولكم لله. یہ حدیث اعملوا بطاعت الله، اللہ کی طاعت پر عمل کرو، طاعت کسی نماز نہیں، طاعت سب اعمال شرعیہ ہے، عقائد بھی درست کرو، اعمال بھی درست کرو، اخلاق بھی درست کرو، اس سے غفلت نہ برتو. دین کا بہت بڑا شعبہ ہے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ اس طور و دم مکارم اخلاق، مکارم اخلاق کی تکلیف یہ بھی لا گیا ہم کو غور کرنا چاہیے. جو مکارم اخلاق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لائے ہیں ان پر ہمارا کتنا عمل ہے، کتنا ہمارے اندر صبر ہے، کتنا ہمارے اندر شکر ہے، کتنا ہمارے اندر توکل ہے. یہ سب چیزیں میرے دوستو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لائے. اشرط و قواعد ابھی مولانا بھیجا ہے میرے سارا اشرط و قواعد جو تزکیۃ النفوس ہماری خان جی کو سارا بہت اچھا ہے. 10 قواعد انہوں نے لکھے ہیں تزکیۃ النفوس کے لیے. تزکیۃ النفوس اپنا من رکھا وقد خواب من دسا، فلاح وہی پائے گا جو نفس کا تزکیہ کرے گا. دوستو اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مزکی بنا کے بھیجا ہے، مربی بنا کے بھیجا ہے، معلم بنا کے بھیجا ہے. اس وجہ سے ان کی تعلیمات کو ہمیشہ ہم کو پیش کرنا رکھنا ہے. یہ حدیث کتنی جامع ہے، اعملوا بطاعت اللہ، اللہ کے طاعت پر عمل کرو، اللہ کے طاعت میں تمام اعمال شرعیہ بلکہ اخلاق شرعیہ نبویت سب باقی ہے. اعملوا بطاعت اللہ واتقوا معاصی اللہ، اللہ کے معاصی سے بچو، اللہ کی نافرمانیوں سے بچو. ہمارے حضرت ماں برادر صاحب بہت فرماتے تھے، بہت جاتے تھے ہمارے کہا دیکھو یہ پنکھا چل رہا ہے اور نیچے بہت بڑا انگار والی انگیٹھی رکھ دی جائے، ہوا کا اثر ہوگا، ہوا کا اثر اسی سے ہوگا جب اس کی مزاحم چیز پر آئے. آگ کیا ہے؟ یہ ہوا کی خراب ہے. اسی طریقے سے میرے دوستو معصیت طاعت کی خراب ہے. معصیت اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو معاصی سے بچائے. کوئی نئی بات نہیں ہے، تمام علماء کہتے آئے ہیں. خانقاہوں کو بھی ضرورت ہے اس کو معلوم کرنے کی، مدرسوں کو بھی ضرورت ہے، عوام کو بھی ضرورت ہے. معاصی معاصی بہت بڑی زہر ہے، آگ ہے، آگ لگا دیتی ہے. اس بنا پر معاصی سے بچنا ہے. اے ملو بتا کہ نہیں عمدہ حدیث ہے مولانا، یہ ہندوستان میں ہم نے کہیں نہیں دیکھا اس حدیث کو. شامی عالم نے لکھا ہے، ہماری کتاب میں تربیت اور حدیث میں ہم نے لکھا ہے. اے ملو بتاعت اللہ واتقوا معاصی اللہ وامروا اولادكم بامتثال الاوامر واجتناب النواهي ذلك وقات لهم ولكم لله. جہنم سے بچائی کی ذریعہ ہے. جب جہنم سے بچا دے گا تو یہ دوائی پھرے سے یہ اعمال ہو جائے. جہنم جیسی چیز بچانے کے لیے یہ اعمال ہے. جب ہم یہ اعمال اختیار کریں گے تو جہنم سے نیچے سے اتنے فتنے ہیں اس زمانے کے، سب جہنم سے کمی گئے ان سے نہیں بچیں گے. اے ملو بتا تمہارا کہ نہیں عمدہ بات، اے ملو بتا تیرا وہ تقو معاشی اللہ عمر اولاد کو میرے اتصال عوامر وہ اجتناب النواہی ادارے کا وقات لحم لحم یا عمل کوئی تشریح اس حدیث میں. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو پیشے نظر رکھنے کی توفیق محمد اللہ. ہمارے بزرگوں نے ہر وقت دیکھا ہے اور کیا ہے کہ ہمارا قدم کوئی شریعت سے الگ تو نہیں ہو رہا، پھسا تو نہیں رہا. ہم نے دیکھا حضرت بادشاہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت میں، آپ کو معلوم ہوگا کہ اقوال سرم میں لکھ رہا ہوں، اس میں یہی سب چیزیں تو ہیں، بزرگوں کی یہی سیرتیں تو لکھتا ہوں. کبھی کبھی میں گھر میں سے کہتا ہوں دیکھو یہ لکھ رہا ہوں تم کو سناتا ہوں. یہ ہے بزرگوں کی صورت کیا ہے، اعمال ہے، اعمال کا کرنا
ताआत का मजा लाना और मासी से मजा बहुत जरूरी है। अल्लाह हम सबको तौफीक दे। मैं ज़्यादा खुद नहीं कर सकता। इस वक्त मासी के ऐसे ऐसे वाकया सामने आए हैं कि मैं हैरत में हूँ। अल्लाह से पना मांगता है, अल्लाह मासी से मकबूल रखती है। फरमाया हज़रत थानवी ने कि सगीरा को भी सगीरा कर समझ के न करो, क्योंकि महल को जलाने के लिए, महल और बंगले को जलाने के लिए एक चिंगारी भी काफ़ी होती है। अगर अल्लाह ताला सगीरा को पकड़ ले तो कोई बचा सकता है? इस हुकूमत से मामूली चीज़ों को पकड़ने कोई बचा पाता है? वहाँ तो सब हक ही रहता है, या नाहक भी पकड़ते तो भी कोई बचा नहीं पाता। या तो नाहक भी गिरी होती है, कोई बचा नहीं सकता। अल्लाह माशी से बचना है। मनुता व तपो माशी अल्लाह व गुरु औलाद इंतसार में औलाद को भी अमल करो। औलाद को तुम आदा नहीं सुनो, अपने लिए तो तुम अच्छा रास्ता क्या किया हो, अब बच्चों को दोजख के रास्ते पर लगा दिया है। हमारे हजरत में यहाँ एक शख्स गए, बहुत परेशान थे। कहा हमारी लड़की हजरत भागी, कहा तुम ऐसा काम किए तो भागेगी, तुमको अल्लाह का वर हुआ। उस वक्त तसली देंगे, जो तरीका तुमने अख्तियार किया है वो भागने वाला है। इस बिना पर अपनी हिफाजत भी जरूरी है, अपने बाल बच्चों की हिफाजत जरूरी है। बस तकू माशी अल्लाह वो गुरु और आदि को देते हवा में वही शराबी नवाही दारे को बकाया तो लहू मरब मेरे काम जहनम से निजात का चीज है। जब जहन्नम से निजात ये चीजें दे जा सकती हैं तो जितनी हम कितने ईश्वर हैं जहन्नम से तो कमी है। अल्लाह बचाए, इन चीज़ों का इख्तियार करना दिल में इरादा तो करें। माशिया से बचो, गीबत मामूली चीज़ नहीं है, गीना मामूली चीज़ नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या मेरे लड़के, अगर सुबह करो इस हाल में कि किसी की तरफ से गीना ना हो तो करो ऐसा। या बुढ़िया ऐ लड़के, अगर तुम शाम करो इस हाल में गीना ना तो ऐसा कर लो, क्योंकि हाजी सुन्नत, ये मेरी सुन्नत है। देखिए कीना का न रखना ये सुन्नत है। फरमाते देखो इससे मालूम हुआ कि सुन्नत के इतना सिर्फ ज़ाहिरी अमाल पर नहीं होता, बल्कि बातनी अमाल पर भी होता है। इसी इस्तेदाद तसव्वुफ़ के थ्रू, क्योंकि हर वक्त उनको तसव्वुफ़ की ही जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये मेरी सुन्नत है, कीना न रखना एक दिल का फेल है। लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि ये मेरी कीना का न रखना ये सुन्नत। बहुत बड़ी चीज़ है। अल्लाह ताला हम सब लोगों को तौफीक दे अपने दीन को समझने की। बहुत है अभी हम लोग दीन को सीखें और समझें, इंशाअल्लाह बहुत से आफात और बलिया से निजात हो। इस तरह पर मेरे दोस्तों ए मरु के तहत अल्लाह व तकू माशी अल्लाह उम्रू औलाद को इंतसाल अवामिल इस तरह की नवाही दारे को बकायत निजात कर दिया है। अल्लाह ताला ने जहन्नम को भी पैदा किया है, मखलूकात अन्नार व जन्नत मखलूकतान ला मुतवहमान, मुतवहम नहीं है मखलूक, क्या यकीनी तौर पर। बहुत से लोग कहते हैं वैसी वहमी है, अब वहाँ चले पता चलेगा। दोनों जहन्नम भी है और जन्नत भी है, जो जितना यकीन रखता है उतनी ही जन्नत की तरफ आएगा, जो जितना यकीन करेगा जन्नत से। खुद हदीस है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुझे ताज्जुब है उन लोगों से जो जन्नत का यकीन करते हैं और उसके लिए अमल नहीं करते, जहन्नम से यकीन करते हैं उसे डरते नहीं। इस जगह पर दोस्तों अल्लाह ताला हम सब लोगों को, हम लोग कभी अमल में कोताही है, कोई से कुल लोगों को खता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम सब के सब खता हो। इस ज़माने में अपने खताओं का इस्तेदार जिस कदर होगा इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत मकबूल होगी, खातीन की तरफ अल्लाह की रहमत होगी। अल्लाह ताला की रहमत उम्मत मुजरिमा के लिए है। मुजद्दिद साहब ने फरमाया है
फरमाया है कि 99 रहमत का हिस्सा अल्लाह ने अपने लिए रखा है और एक रहमत का हिस्सा भेजा है, जिसकी वजह से माएँ यानी जानवर की माएँ अपने बच्चों पर खुल नहीं रहती, उसी रहमत का नतीजा है। कहा ये तो रहमत का है और 99 जो रहमत है उसको अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मदिया के लिए रखा है, उम्मत मुजरिमत रब्बुल गफूर उम्मत, क्योंकि पहली उम्मतों में दो किस्म के लोग थे, या तो मोमिनीन मुखलिसीन थे या काफी मुशिकीन थे, उनके लिए क्या जरूरत, बात बोले थे बहुत मोती व फर्मा बरदार थे उनके लिए रहमत की जरूरत, लेकिन ये उम्मत तीन इसके जुड़ रहे हैं, तीन जमातें हैं, एक तो ये है इन जो खुले गुनाहगार खताबार सब हैं, दूसरी वो लोग हैं जो दोनों करते हैं अमल भी करते हैं ना, तीसरे भाई कि जो बहुत ज़्यादा मुत्तकी परहेज़गार हैं, फरमाए कि उन लोगों को रहमत की ज़रूरत नहीं, लेकिन उस उम्मत को उम्मत के उस जमात को जो ताअत भी करती है गुनाह भी करती है उसको रहमत की ज़रूरत है, इस बिना पर 99 हिस्सा रहमत का इस उम्मत मुजरिमा को काम आएगा। अल्लाह ताला हम सब लोगों को, अल्लाह ताला ने हमको दीन दिया है, उलमा दिया है, मदारिस दिया है, जहाँ जाता हूँ तेरे के मौजूद है, अभी देवबंद गया था हमारी कितने उलमा थे, अल्लाह ताला ने जमा किया है दीनदारों को मुत्तकियों को, अब हमारा काम है अल्लाह की तरफ रुजू होकर के अल्लाह से रहमत का तकाजा करके रहमत को मबजूर कराए। अल्लाह ताला ने हमको जो ये नेमत दिया है, ये दौलत दिया है, बहुत बड़ी दौलत है, हमको अपनी इस्लाह की, आवाम को तो आवाम खवास को भी इस्लाह की ज़रूरत है। आज बहुत से वाक़ियात ऐसे सुनने में आए हैं जो खवास से मुतालिक है, इस बिना पर बहुत ज़्यादा एहतमाम, अपने नफ्स से कभी गाफिल नहीं होना चाहिए, नफ्स अजहा है, अगर इससे लापरवाही करोगे तो अजहा कभी कांटे से बाहर नहीं आएगा, इस वजह से अपने नफ्स से कभी गाफिल ना, अंदर ही रहमी खराश को भी तराश ता दमे आखिर दमे फारी उबाश, इसी पर पाई ना, इस बिना पर अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मौके के लिए दुआएं बनाई है, अल्लाह मीनी औजा अल्लाह मीनी औजे शतन माँ बहर मिना माँ बतन मिन यौम सू मिन दैलत सू मिन सात सू मिन साहब सू, हर मुफ्ती साहब ने लिखा शक्ति साहब ने कि वो एक सिला बहुत पत्थरों से बोल कर रखता है, हमारे लिखा हतल हमको भी बोल कर रखता है पत्थरों से, हम आगे जाते थे सही मायने में डर का इतना रुको होता था, हम लोग बाजार जाते थे जब तक हम लोग बाजार से आ नहीं जाते थे उनको चैन नहीं होता, गए मालूम क्या बड़ा पितरों से डरना उससे पना मांगना इंशाअल्लाह नदी, इसकी वजह से हम पितरों से महफूज भी रह सकते हैं बच भी सकते हैं, ई बिना पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मौके के लिए मुनासिब तालीमात भी हैं इंशाअल्लाह भी हैं, चुनाचे एक हदीस जिसकी मैंने अभी तिलावत की है उसका भी थोड़ा सा तालीमात भी बताया हूँ, फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अला इन्ना लिल्लाहि फी अर्दी अवाही, तो आखिर अभी इसी हदीस को मैं देवबंद में आकर गया, जब भी दोनों दारुल जमा थे अल्लाह दोनों दारुल जमा बहुत पसंद किया है, ये हदीस ही बड़ी मैंने अला इन्ना लिल्लाहि फी अर्दी अवाही वही अल-क़ुलूब अहब्बुल अवानी अस्फहा असलबहा व अरब वहा अलिखवा, फरमाते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को समझाने के लिए नया नया तरीका इंतखाब फरमाते थे, किस तरह उम्मत हमारे दीन की बातों को समझ दे हमारे मंशा को समझ दे, मालूम हुआ कि तालीम व तरबियत का एक ही तरीका नहीं है बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10वें 20वें तरीके इख्तियार किए हैं ताकि उम्मत उसको समझ दे, किसी तरीके से उसको समझ दो और समझ करके उस पर अमल पैदा हो जाए, जो आज ये हदीस भी इसी किस्म की है अला इन्ना लिल्लाहि फी अर्दी अवानी, आगाह हो जाओ अल्लाह के लिए उसके ज़मीन में बर्तन है, बताइए चीज़ सही तो है,
आगाह हो जाओ अल्लाह के लिए उसके ज़मीन में बर्तन है। बर्तन के क्या माने? अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न बतलाते कोई बता सकता है? कोई दुनिया अगर मिल जाए तभी नहीं बता सकता, कोई नहीं बता सकता कि अल्लाह के बर्तन कौन है। कहते अल्लाह के बर्तन तो जो ताजिर हैं, होटल वाले हैं, उनके बर्तन हैं, घरों के बर्तन हैं, अल्लाह का बर्तन क्या है? फरमाया अल्लाह इन लिल्लाह फी अज्याद, वह ये कुलूब अल्लाह के बर्तन है, ये उनको नहीं बता सकते। एक मानवीय चीज़ को महसूस चीज में बता दिया कि देखो बर्तन को समझ रहे हो, बर्तन की कितनी देखभाल की जाती है। होटल में आप गए, होटल में ज़्यादा भी गंदगी हुई प्यादा, उसको देख देते हैं कि गंदगी है, तो इस बर्तन की सफाई का इतना ख्याल करते हो। तो जो बर्तन अल्लाह का है उसके सफाई का कितना एहतमाम करना चाहिए। हजरत मौलाना सामने से आके मैंने कई सारे बार जो शुरू किया फौरन रोजे कहा कि जल्दी चिप जाओ, इन नई चीज़ें खाए अहरू ने इसको डिस्टर किया है। अल्लाह के बर्तन है और बर्तन की कितनी सफाई खुद फरमा रहे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहबुल अवानी अस्वाहा, बर्तनों में सबसे महबूब बर्तन कौन है? अस्वाहा, जो सबसे ज़्यादा स्वाद हो। यहाँ भी होटल में जो अच्छा खाना रहता है, अच्छा अच्छा बर्तन रहता है, तो उसकी तारीफ होती है। इसी तरीके से अहबुल अवानी तो सब है, जो काफी उनका कर भी अल्लाह के बर्तन है, लेकिन वो बर्तन अल्लाह को पसंद नहीं है। अहबुल अवानी अस्वाह, जो साफ सुथरे हो, अमिन जुनूब, शायर लिख रहा है गुनाहों से पाक साहब, गुनाहों से जो पाक होते हैं जो कुलू वो बर्तन अल्लाह को पसंद है। उसमें नफाक ना हो, उसके अंदर किब्र ना हो, शिर्क ना हो, हसद ना हो, किब्र ना हो, अल्लाह ताला बदर ज़ाहिर इसमें वो बात रहा, अल्लाह ताला खुद इशार फरमाते हैं बदर ज़ाहिर इसमें वो बात रहा। ज़ाहिरी गुनाह को भी छोड़ो और बाकी गुनाह को भी छोड़ो, खुद अल्लाह ताला ने फरमा दिया बदर ज़ाहिर इसमें वो बात है, ज़ाहिरी गुनाह को भी छोड़ो और बाकी गुनाह को, ज़ाहिर बाकी दोनों का जिक्र अल्लाह ने खुद फरमा दिया। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाहिर और बाकी के अल्लाहुम्मा जाल सरीरती खैरन मिन अलानियती वजाल अलानियती सालिहा, ये अल्लाह हमारे शरीर को हमारे ज़ाहिर को अच्छा कर दीजिए, हमारे ज़ाहिर को भी अच्छा कर दीजिए। जाने के लिए दुआ है, यानी किसी ज़ाहिर ऐसी बाकी नहीं, दोनों की ज़रूरत है। जिस तरह बाकी की ज़रूरत है उसी तरह ज़ाहिर की ज़रूरत है। ज़ाहिर की दुरुस्ती की भी महत्व शाह चीज़ है, मतलूब शरई है, महबूब शरई है, अल्लाह को महबूब है बाकी की। मैंने दिव्यांग किया था अल्लामा ख्वाजा मासूम फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला इस ज़ाहिर को अनवार से मुनव्वर करेंगे इसको, तो बातिन शर्मिंदा हो जाएगा। वजू का जो नूर है इसमें है, आज बातिन आज ज़ाहिर शर्मिंदा है बातिन से, और क़यामत में बातिन शर्मिंदा हो जाएगा ज़ाहिर से। चेहरे पर जो नूर से धोया उसने बावजूद परेशानी के धोया, इस पर जो नूर होगा वहाँ के नूर को मात कर देगा, क्योंकि तो नूर है वजू का नूर। इसी बराबर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी इस बात के वजू की कितनी फजीलत है भाई। हजरत अबू अली पर बहुत दूर तक धूप करते थे ताकि नूरानी खूब ज़्यादा दूर तक आ जाए, ये सब ईमानी बात है भाई। लेकिन ईमान था कि इसमें हम तो तकलीफ नहीं करते, इसमें बातों में इन चंद बातों में सब तकलीफ है, इसमें भी तकलीफ होनी चाहिए, जितना एहतियात था जितना तकवा था ये सब चीज़ें होनी चाहिए, नहीं इसकी परवाह नहीं। हमारी तकलीफ सिर्फ अकवाल में है, इमाम साहब की तकलीफ अहवाल में भी होनी चाहिए। आता है आता में इमाम मोहिद्दीन उन्होंने लिखा है, अब्दुल फरंगी वाली ने लिखा है कि इमाम ने ईशा की नमाज पढ़ी, उसमें इजाज़ुल जीरत पढ़ा है। ज़ाहिर उसमें क्या है, जो सर सरना बराबर नेकी करेगा नेकी देगा, जो बराबर सर देगा सर वही यामन विस्कार खैर वही यामन विस्कार शर नहीं है। हमारे अंदर प्रभाती महाबले से फरंगी वाली ने इसको फवायद बाहिया में नकल किया है। हमारे सुनाते करते थे कि इमाम साहब तो चले गए फिर हुजरे में आराम करने के लिए, नमाज वाले इमाम साहब
इस आयत को पढ़ा तो जरूर, लेकिन इमाम साहब कहाँ चलेंगे, मुझे चलेंगे आराम करने के लिए, मगर हमारे हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी दाढ़ी पकड़ लिया और सुबह के अजान तक कहते रहे, ए अल्लाह जो ज़रा बराबर नेकी का बदला नेकी से देगा और ज़रा बराबर बुराई का बुराई से, इस अब्द नौमान के आग से बचा लीजिए। ये कहते फली के दान इस पर फरमाते थे कि इमाम अबू हनीफा इसके इसके लायक हैं उनके अहमाल की तकलीफ किया जाए, सिर्फ तुमने अकवाल की तकलीफ को तकलीफ समझा, क्या उनके बाकी चीज़ों की तकलीफ नहीं करोगे, उनकी भी तकलीफ। ये सब साहबी नस्बत हमारे इमाम साहब वगैरह जितने आइमा पैदा के हों जितने मुहदसिन हैं सब साहबी नस्बत होंगे, अल्लाह ताला ने उनको अपनी नस्बत से वापस आया सब फरमाया था। बहरा इमाम साहब का बहुत बड़ा मकाम बहुत बड़ा दर्जा है, अल्लाह ताला ने उनको बहुत चीज़ें अदा फरमाई थी। बड़ा मैं ये कह रहा था कि जैसे ज़ाहिर चीज़ों का इत्तबा है, बातिनी चीज़ों की भी इत्तबा होनी चाहिए। अभी मैंने देखा मिस्र के एक आलिम है मकबूल अहमद नाम का, उसके बनने में बीसों हज़ार आदमी रहते हैं इस पर। मैंने अपने लड़के से पूछा कि वो कौन आदमी, कहा वैसे ही है इतना जबरदस्त तकलीफ करता है सबको उठा देता है, उसने तकलीफ किया जबरदस्त। कहा कि सुनो हजरत इब्ने अब्बास जो 8 या 10 साल के थे उनसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया, या बुलैया अल्लाह से मदद तलब करो, उससे बढ़ कोई वह सही मिलता अल्लाह से मदद तलब करो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8-10 साल के लड़के को तसव्वुफ की तालीम दे रहे हैं और बातिन की इस्लाह की तरक्की दे रहे हैं, और अपने मुखातिब कहा तुम 70-70 साल के आदमी हो लेकिन तुमको ये पता भी नहीं होगा है कि दिन में और क्या चीज़ होती है और क्या करना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम दे रहे 8-10 साल के लड़के को इस्तेआनत बिल्लाह की, या कराओ तो या करा सही की तालीम दे रहे हैं, और तुम 70 साल के बुढ़े हो तुमको पता भी नहीं है, है कि दिन में ऐसी चीज़ें भी होती हैं जिसकी इसलाह की जाती है। महाराज इस पर दरबत बना रही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तुम्हारे कुलूब क्या है, अल्लाह के बर्तन तुम्हारे कुलूब हैं, और सबसे उमदा कल कौन है बर्तन कौन है, अस्फहा अस्फहा मेरे गुरु गुनाहों से पाक साहब, दूसरी चीज असलम हुआ और उसके अंदर शराबत हो, ये नहीं कि रीहू जमुर मकबूल रीह हर हर रीह के साथ तुम चलने लगो, ऐसा इमाम यहाँ पर मौजूद नहीं है, बल्कि तुम्हारे उसमें शराबत होनी चाहिए दीन में, ये नहीं कोई ताकीब कहीं से आई आपने उस पर अमल कर दिया, इसको भी मैं भी सरदार सब ने मना फरमाया। तीसरी बात फरमाइए वह अरक और अपने भाइयों पर रकीबुल कल्ब होना चाहिए, ये तीन चीज़ें फरमाई कि तुम्हारे कुलूब के अल्लाह ताला के मकबूल होने की अलामत और शफात ये है कि तुम्हारे कुलूब गुनाहों से पाक हों, खसाले पास से पाक हों, और तुम्हारे कल्ब में शराबत और दीन में, ये नहीं कि किसी की बात कोई सुना उसके पीछे जैसे आकर हो गया, कोई आता है अखबार में आया उसके पीछे चल पड़ते हैं, दोस्तों ये बात अभी मैंने अली लगी जान मैंने कहा कि यहाँ भी हो रहा है सर, कोई बात आई उसके पीछे आप चलते हैं, आपके आईमा ने क्या कहा आप क्या कहा आईमा ने कहा, मैंने कहा काबिल ने कम बातें नहीं छोड़ी उनको पहले सीधे से सड़क मारे काबिल ने छोड़ा है, दूसरों को उम्मीदवार नहीं कि आप उनके पीछे भी ये चल पड़े। बारह अल्लाह तआला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत को दीन पर छोड़ा है और दीन की तालीम पर छोड़ा है और सलाह और फलाह के रास्ते पर छोड़ा है, इस तरह को उस तरीके को इख्तियार करना हम सभी लोगों की जरूरत है। अल्लाह ताला हमारे बाकी भी दूर फरमाए, हमारे जाहिर भी दूर फरमाए, और इसमें जो परेशानियाँ हैं उनका इलाज सिर्फ यही है कि हम किताब व सुन्नत को इख्तियार करें, दुआएँ करें, दुआ मामूली चीज़ नहीं है, बहुत चीज़ बड़ी दुआ है, इन दुआओं से बहुत सी चीज़ें हम दूर कर सकते हैं, दर में तैयबा से बहुत सी चीज़ों को दूर कर सकते हैं, ये ऐसा ऐसा है कि जितने बाकी इसके सामने आएंगे सब देश को नाबूद हो सकते हैं। इस बराबर में दोस्तों बुजुर्गों अल्लाह ताला ने हमको जो दीन दिया है नहायत मुस्तहकम नहायत सही नहायत मौसर दीन दिया है,
इस वजह से अख्तियार करी थी। अल्लाह हमको भी तौफीक दे और आप सब लोगों को भी होंगे। लेकिन मेरे दोस्तों बुजुर्गों बहन में बात आई, इस वजह से मैंने बयान कर दिया। अल्लाह ताला शादी मेरा आखिरी बयान भी हो तो मैं जा ही रहा हूँ यहाँ से। अल्लाह ताला जो भी बयान आप मैंने किए हैं अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए और उसको नाफे बनाए और मुफी बनाए। और मैंने जो बयान किया अल्लाह उसके अंदर इखलास पैदा फरमाए और इखलास से मुझे कहने की तौफीक दी और लोगों को नफा का उसको जरिया बनाए। आपने सुना और से अल्लाह ताला आप लोगों को ज़्यादा खैर दें और इसके मराफे से खूब ही खूब बड़ा सफर ना दें। اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها اللہ تعالیٰ ہمارے نفوس کا تصدیق فرما دے، ہماری اصلاح فرما دے، دین محمدی پر قائم اور دائم فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اخلاق بھی اخلاق نبوی کے تابع ہو جائیں، ہمارے اعمال جو ہیں شریعت مطہرہ کے تابع ہو جائیں۔ یا اللہ ہم سب لوگوں کو محبت اور نسبت سے ایسا فرما دے، یہ محبت اور نسبت سے ہمارے اعمال آسان ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو الہی مقصود منتوئی و رضائے تو محبت و معرفت خود ملے۔ اللہ مجھے میری بھی اصلاح فرما، بچوں کو بھی، سارے عالم کی بھی ضرورت اس وقت اصلاح کی ہے اور اللہ تعالیٰ رجوع ہونے کی ہے اور دل سے دعا کرنے کی ضرورت ہے اور اپنی اصلاح کی زیادہ فکر کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔ Thank you.